तो आज हम आपको बताएंगे कि अपने सर्वे सफर को हैक कैसे करें। हैक करने के लिए पहले हमने एक ऐप दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, मेरे लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए लाइक करें और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना नहीं भूलें। तो उस ऐप का नाम है लूलो बॉक्स। उसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह ऑप्शन आए, थोड़ा देख लीजिए, तो थोड़ा रुक जाइए। तो आपको कुछ इस तरह मांगेगा, तो अलाउ क्लिक कर देना है। अलाउ क्लिक करना, एब्सेक्ट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ सर्वे सफर दिखता होगा। सर्वे सफर को ओपन करना है। कुछ आपको इस तरह दिख रहेगा, तो आपको यहाँ फिर इसको ऑन कर देना है। फिर इसको ग्रैंड, इसके बाद ऐसा कुछ मांगेगा जो बता रहा है, आपको इसे ऑन कर अलाउ कर देना। ऑन करने के बाद फिर आपको ये इसको ऑन करना है। लॉन्च पे क्लिक करने के बाद अलाउ जो भी आएगा अलाउ पे क्लिक करना है। तो मेरा डाउनलोड हो चुका है, तो आप अलाउ कर दें। तो थोड़ा हम ऑन करके दिखाते हैं आपको। तो आपका कुछ इस तरह मांगेगा, तो अपना जो भी हो उसे आप डाल लीजिए। मेरा अगस्त है और 1911, तो मेरा ये है डेट। तो मैंने ऐसा कर दिया, फिर ओके क्लिक कर दिया, फिर एक्सेप्ट ओके। तो थोड़ा टाइम लेगा हम वीडियो। तो आप देख सकते हैं जैसा मेरा हैक हो चुका है। तो आप दिखा देता हूँ, ये तो फ्री है, ये भी देख सकते हैं। ये देखिए मेरा हैक हो चुका है, आप देख सकते हैं मेरा सक्सेसफुल हुआ है। जो भी आपको पासवर्ड है वो सब आप चुन सकते हैं। इसको आपको खोलना है, आप देख सकते हैं। पहले इसको हम खोलते हैं, चीज़ हम आपको दिखाते हैं। इसमें मेरा एक फेवरेट चीज़ है, तो ये हमको सबसे अच्छा लगा। तो अब मैं इसको ऑन करके दिखाता हूँ। तो हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो अब हम आप इसमें मरेंगे